बलगम वाली खांसी से छुटकारा पाएं। ये करें और ये भूलकर भी ना करें, वरना इन्फेक्शन और बढ़ सकता है। हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बलगम वाली खांसी यानी प्रोडक्टिव कॉफ के बारे में। क्या करें जिससे बलगम साफ हो और क्या बिल्कुल नहीं करना चाहिए ताकि इन्फेक्शन ना बढ़े। वीडियो को अंत तक जरूर देखें, आपको बहुत जल्द आराम मिलेगा। बलगम वाली खांसी क्यों होती है? सर्दी, जुकाम या साइनस इन्फेक्शन हो सकता है। धूल, धुआं या एलर्जी, या अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो आपके लिए सिगरेट पीनी बहुत नुकसानदेह हो सकता है। फेफड़ों की बीमारी जैसे ब्रोंकाइटिस या न्यूमोनिया आपको हो सकता है।